स्वागत है हमारे चैनल गुड हेल्थ में आप सभी का। आज आपको मैं बताऊंगी खांसी जुकाम से छुटकारा पाने का तरीका। खांसी जुकाम कितनी भी पुरानी हो, इस नुस्खे से आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये नुस्खा मैंने खुद प्रयोग किया है, इसलिए आपको बता रही हूँ। तो इसके लिए हमें कुछ चीज़ों की आवश्यकता है, वो है काली मिर्च, गुड़, अदरक, अजवाइन। अगर आपके पास लौंग हो तो वो भी डाल सकते हैं। सबसे पहले 1 गिलास पानी को उबलने के लिए रख दें। जब पानी उबलने लगे तो ये चारों चीज़ें पानी में डाल दें और 15 मिनट पकाएं। उसके बाद गैस को बंद कर दें और थोड़ा ठंडा होने दें। जब काढ़ा पीने लायक ठंडा हो जाए तो इसे आप पी लीजिए और दिन में 3-4 बार पीजिए, जिससे आपको जल्दी आराम मिलेगा। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।